मित्रों नमस्कार। आज मैं आपके समक्ष अथर्वा से ही एक और काव्य अंश लेकर उपस्थित हूँ, जो स्त्री सूक्त नामक पांडुलिपि से लिया गया है। इसमें दीर्घतमा अपाला के प्रति कुछ कह रहा है। इसका उपशीर्षक है अपनी आत्म प्रतिज्ञाता के प्रति। दुखों से बड़ा है जो मेरा विश्वास है, दुखों से बड़ा है जो मेरा विश्वास है, पर यह भी सच है कि यह बड़प्पन और विस्तार संबंधों के बीच का आकाश है, जिसमें खालीपन नहीं बल्कि स्नेह का उर्मिल प्रकाश है। पर यह जो दुख है संबंधों की गहराई के प्रति है। आपसी दूरी तो सुखों से छोटी गति है, दुख और जुड़ाव की वंचना से टूटने का सुख भी आत्मिक प्रगति है। प्रेम में अपना विस्मरण ही अंतरात्मा की मौन सुरति है, और संबंधों में खो जाना केवल आत्मरति है। अपनी इयत्ता का नकार ही सबकी अस्मिता का सहज स्वीकार है। वही तो अपनों की दृष्टि में भी प्रेम परिष्कार और सुधार है। दुखों जंजालों और जगत प्रपंच में खोया हुआ, कोयले में हीरे सा सोया हुआ, मेरे हृदय में धड़कता तुम्हारा प्रतीक्षमाण प्यार है। जीवन तो चेतना की महत्तम छलांग है, लहरिल प्रवाहों में उलझता कर्म और भाग्य का खेल है, जिसकी पूर्णता में सारे विरोधों का मेल है। दुखों पर सुखों की चोट ही विराट जीवन की आदमी से मांग है। दुखों पर सुखों की चोट ही विराट जीवन की आदमी से मांग है। उपरली जीवनमयी मृत्यु की बेथाह नींद में मात्र प्रेम ही सुनी गई बांग है। विश्वास एक रुपहली आग है, जिसमें अधूरी चाहतों की सलज्ज गरमाई है। एक पौधे का खिलकर फूल में बदलना, जिसमें माधवी मनोहारी रंगत समाई है। प्रेम वह अपलक सुषमा का गतिमान रथ है। विश्वास तो प्रेममयी सांसों से नापा हुआ पथ है, जिसमें संबंधों की उदारता स्वयमेव आई है। यह पथ उदार है, तभी तो सपनीला है। जो चलने की छूट देता है लेता है। हाँ, कहीं कोमल व्याघात भी जरूर है, जो मन में गड़ता नुकीला है। जिसके चुपचाप धंसने में टीस है, कसक है, जिसकी सीधी पहुंच आत्मा तक है, और जो अकूल झीलों के जलसा अंधियारा नीला है। कहूंगा मैं एक दिन माता प्रकृति से कहूंगा कि आदमी का बेभरोस लाचार मन है। दुविधा है, संशय है, विचार है, जिसके घेरदार बाड़ों में कल्पना की कुलाचें भरता अबोध हिरन है। उसके लिए प्रेम की निष्ठा का रंग बहुवर्णी है। सत्य ही प्रेम की छाह सप्तपर्णी है। हिलता जो भावना मुकुर में हर बार, पानी के बुलबुलों सा इसका भी जीवन है। इसलिए मातः आदमी को चिरंतन स्वर दो, विवेक की छोटी किरण सही उसके सबके अहम में चुपचाप भर दो। इसलिए मातः आदमी को चिरंतन स्वर दो, विवेक की छोटी किरण सही सबके अहम में चुपचाप भर दो। पूज्य कमनीयता के आश्वस्त आंचल में हृदय और बुद्धि को एक में एक कर दो। संघर्ष की शिखा है निर्धूम प्रेम में, मिलती है यही तुष्टि करुणा और क्षेम में।
देना है उसे तो यही एकमात्र वर दो। अपने निजत्व के गर्भीले अंधकार से करुणा की एक दूब स्वयं उग आएगी। अपने निजत्व के गर्भीले अंधकार से करुणा की एक दूब स्वयं उग आएगी। यही तो प्रमाण है कि आशा आकांक्षाओं के विमोह से बाहर जीवन की वर्तमान क्षणिका बुलाएगी। काल सूर्य के रथचक्र स्थिर रहेंगे, तभी तो अनुभव के हिमखंड पिघल कर बहेंगे। काल चक्र के रथचक्र स्थिर रहेंगे, काल सूर्य के रथचक्र स्थिर रहेंगे, तभी तो अनुभव के हिमखंड पिघल कर बहेंगे। और तभी तो तू भी ओ मेरी प्रज्ञा सनातन पुरुष को मूर्त स्वर बनाएगी। जैसे कि सभी जलों का प्रकट निकेत है सागर जल में, प्रेम की धारणा में विश्व है, वही उड़ता है एक सब जल थल में। सभी वासनाओं के आवेग हैं, पर सचमुच कौन जलेगा शुचि प्रज्ञ रागानल में। अंत है न जीवन की रीति का, विवेक तो आत्मज है प्रीति का। अंत है न जीवन की रीति का, विवेक तो आत्मज है प्रीति का। पाकर मनुष्य उसे पा गया निलय एक, विश्वात्मा के आलोक कमल में। मेरी वेदना में बोझिल उसांसें हैं, कुछ ताजा और कुछ बासी पुरानी हैं। आवरण तो बाहरी छिलके हैं, जिनमें शब्द और अर्थ की अनसुलझी कहानी है। प्रेम में वर्ण और मरण का रंग है, जहां घोर वेदना है, दर्द की तरंग है, जिसकी अद्वितीय आकृति मैंने डूब कर पहचानी है। इस पथ के बीहड़ मोड़ों पर कांटे कसकाते अनगिनत शूल हैं। उड़ते प्रभंजनों और चक्रवातों के अथोर पसरते दुखमय अंधेरों में गंधवह खिले हुए सकुचाते फूल हैं। सत्य के प्रसार में चहुं ओर देखे हैं मैंने यथार्थ के अनेक छोर, और पाए हैं कि आदमी के निर्मित संबंध ही उसके दुखों के मूल हैं। मेरे अंतःकरण से एकाएक उठी हुई आशीष की सुगंध में चुपचाप, मेरे अंतःकरण से एकाएक उठी हुई आशीष की सुगंध में चुपचाप, कहीं छायाएं हिलकर सुना न दें अपनी विषम थाप। मेरे भावों की गहनता के दुख में, पर विश्वास के सबसे बड़े सुख में। तू मेरी आत्मा की ज्वाला, तू मेरी आत्मा की ज्वाला, उठ चल और जल अपने आप।